के लड़का ने पानी से किस तरह चिलौन डालकर मछली को कैच करके देखिए कैसे रख रहा है बोरा में। ये इसको चिलौन का फिशिंग कहा जाता है। देखिए बड़ा बड़ा रेहू, बोवारी मछली। ये नहर का जो पानी बरसात में जो डैम जो टूटा ना, उसका पानी में बहा के देखिए ये बोवारी किस तरह का है। बड़का जातिया क्वालिटी का बोवारी है। देखिए कितना हैवी मछली आया है, कैच किया है। चिलौन लगाकर मछली मार रहा है।